एक चिड़िया ने आम के पेड़ पर एक सुंदर घोंसला बनाया था। उसमें उसके 4 छोटे-छोटे बच्चे थे। वह उन्हें बड़े मन से पाल रही थी। एक दिन एक गिलहरी आई और उसी डाल पर अपने लिए एक छोटा घर बनाने लगी। उसके पास भी 2 बच्चे थे। चिड़िया रोज दाना लेने जाती थी। एक दिन अचानक बहुत तेज आंधी और बारिश आई। गिलहरी तुरंत चिड़िया के बच्चों के पास आई और उन्हें अपनी पूंछ से ढक लिया। लेकिन तेज हवा से गिलहरी का घर और उसके बच्चे नीचे गिर गए। जब चिड़िया वापस लौटी तो गिलहरी ने सब बताया। चिड़िया की आंखों में आंसू आ गए और उसे गिलहरी के लिए बहुत दुख हुआ। उसे एक लाइक और सब्सक्राइब चाहिए।